Our today's topic is, yesterday we have started chapter Nationalism in Europe, and we were doing MCQ questions from this chapter, and today I'm going to start from topic revolutionaries, because yesterday you have done Treaty of Vienna, and today's topic is revolutionaries. So in this, first of all, you should know when there was conservatism in Europe, revolutionaries went underground and they set up their secret societies where they gave training to other revolutionaries. Revolutionaries set up their secret societies and they gave training to other revolutionaries in those secret societies. So Mazzini was an Italian revolutionary. Question is, who was Mazzini? Mazzini was an Italian revolutionary. Iska birth 1807 Genoa mein hua. Mazzini was an Italian revolutionary. He was born in Genoa in 1807. 1807 में इसका बर्थ हुआ जेनोवा में, एंड ही वाज द मेंबर ऑफ कार्बोनेरी सीक्रेट सोसाइटी, बर्थ प्लेस जेनोवा, एंड 1807 वन मार क्वेश्चन नेक्स्ट, ही वाज मेंबर ऑफ कार्बोनेरी सीक्रेट सोसाइटी. He was member of Carbonari secret society. At the age of 24, he participated in Liguria revolt. Which revolt? Liguria. At the age of 24, he participated in Liguria revolt. Which revolt? At the age of 24, he participated in Liguria revolt, and he was sent to an exile in 1831. Mazzini, he was an Italian revolutionary, and he was member of Carbonari secret society. And uska birth kab hua? 1807. One more question, कहाँ पे हुआ? जेनोवा में. And at the age of 24, ये सब बच्चे one more question बनने हैं, तो कोई भी question बन के आ सकता है. He participated in which revolt? Liguria revolt. And due to this, he was sent to an exile in 1831. ठीक है? He was sent to an exile in 1831. So Mazzini also set up his two secret societies. He was member of Carbonari secret society, but he also set up his two secret societies. Ab uski secret societies hain Young Italy in Marseilles, Young Europe in Verne. So aapko aise pucha ja sakta hai, Young Italy, the secret society of Mazzini was in, aapko teen naam diye ja sakte hain, to aapko fir select karna hai. And Young Europe, फिर आपको ऑप्शन दे के पूछा जा सकता है, और या फिर इस फॉर्म में सीक्रेट सोसाइटी सेटअप बाय मेज़नी इन बर्नेवाज, तो नीचे आपको नाम दिए जा सकते हैं यंग इटली और यंग यूरोप. तो आपको बताना है यंग यूरोप, यंग इटली इन मर्सेल्स, यंग यूरोप इन बर्ने. तो लर्न दीज नेम्स फॉर एमसीक्यू. तो दिस इज अबाउट रेवोल्यूशनरीज. इसमें आपको रेवोल्यूशनरी टॉपिक में यू हैव टू लर्न नेम ऑफ द रेवोल्यूशनरी Mazzini, एंड यू हैव टू लर्न द नेम ऑफ सीक्रेट सोसाइटी कार्बोनेरी सीक्रेट सोसाइटी, उसका बर्थ प्लेस, उसका ईयर, एंड पार्टिसिपेशन इन लिगुरिया रिवोल्ट, कौन सा ईयर, कब उसे एग्जाइल भेज दिया, उसकी टू सीक्रेट सोसाइटीज, ये सब वन मार्क क्वेश्चन बन सकते हैं. इज इट क्लियर? तो यू हैव टू लर्न लाइक दिस. नेक्स्ट, हु डिक्लेयर्ड Mazzini as his greatest enemy? Duke Metternich. अब Duke Metternich मैंने कल बताया था, he was an Austrian chancellor. Duke Metternich was an Austrian chancellor, and he was the host of the Treaty of Vienna. You know it very well, na? So he was conservative by nature.
whereas Mazzini was revolutionary. Duke Metternich was conservative. Mazzini was revolutionary. So that's why Duke Metternich believed in slow changes. Mazzini believed in quick changes. So due to this, Duke Metternich called Mazzini as his greatest enemy, dangerous enemy. Duke Metternich ka sabse greatest enemy kaun tha? Mazzini. Who said when France sneezes, Europe catches cold? Kisne bola? Duke Metternich. Quotation can be given and asked. Dekhe pooch sakte hain who said? Mazzini, Metternich or Garibaldi? Who said? To aapko select karna hai. ड्यूक मैटरनिच, मैटरनिच की कोटेशन है ये, व्हेन फ्रांस स्नीजेस यूरोप कैचेस कोल्ड, इट मींस, तो सब्जेक्टिव तो है नहीं, वैसे बता रही हूँ. फर्स्ट रिवोल्ट टुक प्लेस इन फ्रांस इन 1830. यहाँ पे आपको लर्न रखना है 1830 में फर्स्ट रिवोल्ट फ्रांस में हुआ. तो ड्यूरिंग ट्रीटी ऑफ वियना बोर्बन किंग वाज, बोर्बन किंग केम ऑन द थ्रोन. बोर्बन किंग थ्रोन पे आया था बाय ही वाज ब्रोट टू द थ्रोन बाय कंजर्वेटिव्स. बट दिस रिवोल्ट 1830 वाला जो रिवोल्ट था दैट वाज बाय लिबरल्स. सो लिबरल्स ओवरथ्रो द बोर्बन किंग एंड दे मेक लुइस फिलिप. किसको बना दिया? लुइस फिलिप एज द हेड ऑफ एज द कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्को. Louis Philippe as the constitutional monarch of France. Bourbon king was overthrown by liberals. Louis Philippe was made constitutional monarch of France by liberals. So this happened in France. France ka yaad rakho, 1830 there was revolt in France. What happened in France? Bourbon king was overthrown and Louis Philippe became the constitutional monarch of France. This happened in France. Then after seeing France, there was revolution in Belgium. And this led Belgium away from the United Kingdom of Netherlands. United Kingdom of Netherlands. Third revolt took place in Greece. Ab Greece mein se kitne one mark questions can be framed. For example, in which year Greek War of Independence started? 1821. कौन से year में Greek War of Independence start हुई? 1821. Greece was, people of Greece were Christians, but they were under Muslims, under the control of Ottoman Empire, under the control of the Sultan of Turkey. And they were not treated properly. That's why they declared their war of independence in 1821. Greece was known as cradle of Europe. One more question. Greece was known as cradle of Europe. And here, European countries helped Greece in the war of independence. European countries ne help ki thi. Lord Byron, one more question can be asked, was poet. He was English poet. Lord Byron was an English poet. He collected funds for the War of Independence, for the Greek War of Independence. One more question, who was Lord Byron? He was an English poet and he collected funds for the War of, for the Greek War of Independence. But he died due to fever in 1824. अगर बच्चे years दिए हुए ना तो देखे ना आप इतना सीबीएसई ने लीनियट नहीं होना कि एक ही चैप्टर में से वो years भी ना पूछे. नहीं तो क्या होता है years कई बार कम पूछते हैं कि बच्चों को काफी सारे चैप्टर्स होते थे बट दिस टाइम यू आर हैविंग ओनली वन चैप्टर. तो आपको किसी भी चीज के लिए आपको ऐसे नहीं सोचना कि ये तो years तो नहीं आएंगे. किसी चीज किसी को भी अनइम्पोर्टेंट सोच के नहीं छोड़ना. So Lord Byron was an English poet and he collected funds for Greek War of Independence, died due to fever in 1824 mein uski death ho gayi. European countries helped Greece in this War of Independence and they forced Sultan to sign a treaty of Constantinople. Ye question aa sakta with which treaty Greece became an independent nation.
तो नीचे ट्रीटी ऑफ वियना, ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स, ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल, तो आपको कौन सा बताना है? ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल। तो इस वजह से क्वेश्चन बनने हैं ना, विद विच ट्रीटी ग्रीस बिकेम एन इंडिपेंडेंट नेशन? ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल। एंड इन विच ईयर दिस ट्रीटी वॉज साइंड? 1832। इट मीन्स ग्रीस बिकेम एन इंडिपेंडेंट नेशन इन 1832। Is it clear? Zollverein was introduced in 1834. Greece became an independent nation in 1832. ये बच्चे mix करते हैं, इसको mix मत करना। Zollverein 1834 है। Greece became an independent nation in 1832. With which treaty Greece became an independent nation? With the treaty of Constantinople. अब ये treaty किस किस में sign हुई? Between Greece and Sultan of Turkey. अब Greece जो था वो independent nation बन गया। तो इज इट क्लियर? फर्स्ट वी हैव डन रेवोल्यूशनरीज, इसमें कितने ही क्वेश्चन वन मार्क बने। मेजनी, उसकी बर्थ प्लेस, देन ईयर, उसकी सोसाइटी कार्बोनेरी, देन हिज टू सीक्रेट सोसाइटीज। कौन सी उसकी टू सीक्रेट सोसाइटीज थी? यंग इटली, यंग यूरोप। यंग इटली कहाँ पे? मर्सेल्स। यंग यूरोप कहाँ पे? बर्ने। तो यू हैव टू लर्न दीज फोर वन मार्क। Who declared Mazzini as his greatest enemy? Duke Metternich. Who was Duke Metternich? Conservative. या फिर host of the Treaty of Vienna, या फिर Chancellor of the Austria, कुछ भी answer है, कोई भी देख लेना option में क्या पूछा है। Next, who was Mazzini? He was revolutionary. तो दोनों ही अलग अलग थे, एक conservative है एक revolutionary है। तो first, फिर आ गया when France seizes Europe catches cold, who said Metternich? क्यों कहा? फर्स्ट रिवोल्ट टुक प्लेस इन फ्रांस। 1830 वाला रिवोल्ट किन्होंने किया? लिबरल्स, कंजर्वेटिव्स और रेवोल्यूशनरीज। लिबरल्स किसको ओवरथ्रो कर दिया गया? रूलर ऑफ बॉर्बन डायनेस्टी। हु वाज मेड कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क ऑफ फ्रांस? लुईस फिलिप, बाय लिबरल्स। ठीक है, देन सेकेंड रिवोल्ट इन बेल्जियम, थर्ड इन ग्रीस। और ग्रीस से मैंने कितने ही टॉपिक्स बताए, आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। फर्स्ट कौन से ईयर में वार हुई? 1821। फिर आपका क्वेश्चन बन सकता है कि ग्रीस था किसके अंडर? ओटोमन एम्पायर, टर्की के सुल्तान के अंडर था। पीपल वर नॉट ट्रीटेड प्रॉपरली, दैट्स व्हाई डिमांडेड फ्रीडम इन 1821। उन्होंने वॉर तो डिक्लेयर कर दी। यूरोपियन कंट्रीज ने उनकी हेल्प की। व्हाई यूरोपियन कंट्रीज हेल्प ग्रीस? बिकॉज यूरोपियन कंट्रीज हैड ग्रेट रिस्पेक्ट फॉर ग्रीक कल्चर, एंड दैट्स व्हाई ग्रीस वॉज नोन एज क्रेडल ऑफ यूरोप। European countries had great respect for Greek culture. Greece was known as cradle of Europe. And European countries, Lord Byron का भी आप यहाँ पे बता सकते हो। Lord Byron collected funds for this war. वो English poet था, he collected funds, died in 1824. And European countries ने सुल्तान को force किया कि वो कौन सी treaty sign करे? Constantinople की treaty. And with this treaty, Greece became an independent nation in 1832. ये कितने ही one mark questions बन गए इस topic में से। Next is romanticism. What do you mean by romanticism? It was literary and artistic movement of that time. Literary and artistic movement of 18th century. It was literary and artistic movement. ठीक है, अब इसमें आपको बताना है कि रोमांटिसिज्म में सबसे पहले तो यू हैव टू लर्न फ्यू नेम्स। फॉर एग्जांपल दिलैक रॉयट का नेम दिया हुआ, दिलैक रॉयट, तो आप बताओगे ही वाज फ्रेंच पेंटर। आपको ये पिक में ये नेम है दिलैक रॉयट, ही वाज फ्रेंच पेंटर। यू कैन डू फ्रॉम हियर, इस पिक का ये नीचे दिया हुआ है, यू हैव टू डू फ्रॉम हियर। Who was Dilek Roy? He was French painter. French painter था, ठीक है। अब इसने एक पेंटिंग बनाई थी, in that painting he showed how Greeks were cruelly killed by Turks, by Muslims. In this way he created the feelings of nationalism among the spectators. जो उस पेंटिंग को देखता था उसके मन में कैसी फीलिंग स्प्रेड कर दी इसने नेशनलिज्म की। स्पेक्टेटर्स, जो भी उस पेंटिंग को देखता उसके मन में नेशनलिज्म आता। तो ही वाज फ्रेंच पेंटर। फ्रेडरिक सोरियो कौन था? फ्रेंच आर्टिस्ट। दिलैक रॉयट वाज फ्रेंच पेंटर। क्या बनाई थी? पेंटिंग। इन दैट ही शोड हाउ ग्रीक्स वर क्रूअली किल्ड बाय टर्क्स। इन दिस वे क्रिएटेड फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म किसके मनों में? अमंग द स्पेक्टेटर्स। हियर यू हैव टू लर्न द नेम ऑफ जॉन गॉट
John got fried harder. You have to learn this name. And he was German philosopher. Who was John Gottfried? He was German philosopher. इतना याद रखना है, German philosopher. And encouraged the people of Germany to raise the voice against the domination of France. अब आपको यहाँ पे कुछ वर्ड्स लर्न करने हैं. उसका बर्थ बताया हुआ है एंड डेथ का भी ईयर बताया हुआ है, 1744 to 1803. वनमा क्वेश्चन में पूछ सकते हैं जर्मन फिलोसोफर जॉन गॉटफ्राइड 1744 to 1803. ठीक है, मीन 1744 में बर्थ हुआ, 1803 में उसकी डेथ हो गई, जॉन गॉटफ्राइड. अब इसने क्या किया, फर्स्ट पीपल के लिए क्या वर्ड है, दास वॉल्क. दास वॉल्क, डी ए एस वी ओ एल के, दास वॉल्क. दास वॉल्क लोगों के लिए. एंड नेक्स्ट इज वॉक्स जीस्ट, नेशन के लिए. वॉक्स जीस्ट फॉर नेशन. दास वॉल्क पीपल, कॉमन पीपल. वॉक्स जीस्ट नेशन. वॉक्स जीस्ट नेशन. तो नेक्स्ट इज कैरल कृपिंस्की. हु वाज कैरल कृपिंस्की? ही वाज पोलिश राइटर. हु वाज कैरल कृपिंस्की? कैरल के ए आर ओ एल, कैरल कृपिंस्की, के यू आर पी आई एन एस के आई. हु वाज कैरल कृपिंस्की? ही वाज पोलिश राइटर. यू हैव डन इन ट्रीटी ऑफ वियना. पोलैंड वाज गिवन टू रशिया. गुड. Poland was given to Russia. So Russian government did not allow Polish people to speak their language. Polish were not allowed to follow their culture. Polish priests were forced by Russian government to give religious instructions in Polish language, in Russian language, not in Polish. Karol Kropotkin encouraged the people of Poland to speak their language. And Polish priests preferred to go to Siberian jails. कौन सी जेल्स में वो चले गए? साइबेरिया की जेल्स में चले गए. In one more question it can be asked, Siberian jails. But they didn't give their instructions, their religious instructions in Polish language, in Russian language. They gave their religious instructions in Polish. They prefer to go to jails. कौन सी जेल्स में गए? साइबेरिया की जेल. बट उन्होंने रशियन लैंग्वेज में इंस्ट्रक्शंस नहीं दी. इट मीन्स लव फॉर देअर लैंग्वेज. यहाँ से शो होता है कि वो लोग अपनी लैंग्वेज को ही प्रेफर करते थे. उन्होंने रशियन लैंग्वेज में इंस्ट्रक्शंस नहीं दी. एंड देवर इनकरेज्ड बाय कैरल कृपिंस्की. कैरल कृपिंस्की था कौन? ही वाज पोलिश राइटर. अब कितने वन मार्क क्वेश्चंस बन गए इस टॉपिक में से. रोमांटिसिज्म है क्या? लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक मूवमेंट. ठीक, नेक्स्ट. फिर इसमें से आपको पूछा जा सकता है डी लैक्रोइक्स के बारे में. कौन है डी लैक्रोइक्स? फ्रेंच पेंटर. हु वाज जॉन गॉटफ्राइड? जर्मन फिलोसफर. वॉक्स जीस्ट क्या रिप्रेजेंट करता है? नेशन. दास वॉल्क ये क्या रिप्रेजेंट करता है? कॉमन पीपल. एंड इसके बाद आपको आ सकता है कैरल कृपिंस्की था कौन? ही वाज पोलिश राइटर. पोलैंड वाज अंडर द डोमिनेशन ऑफ विच कंट्री? पोलैंड किसकी डोमिनेशन के अंडर था? रशिया. पोलिश प्रीस्ट वर सेंट टू डैश जेल्स, साइबेरियन जेल्स. ये कितने वन मार्क क्वेश्चंस बन गए आपके. नेक्स्ट, इसके बाद आपको ये भी पूछा जा सकता है ग्रिम ब्रदर्स. इट्स गिवन हियर. ये पैराग्राफ्स भी आपने करने हैं, इसमें से भी क्वेश्चंस बन के आने हैं. तो ग्रिम ब्रदर्स में आप बताओगे ग्रिम फेरी टेल्स ऑफ फैमिलियर नेम. नाउ लिसन केयरफुली. नेम ऑफ ग्रिम ब्रदर्स जैकब एंड विलहेलम. ग्रिम ब्रदर्स के नेम थे जैकब एंड विलहेलम. एज देयर बोर्न इन जर्मन सिटी ऑफ हनुआ. हनुआ में इनका बर्थ हुआ. एज ऑल दीज आर गिवन दे कैन बी आस्क्ड इन पेपर. जर्मन सिटी हनुआ, एच ए एन हनुआ, यू ए.
जैसे मैंने इसका बताया जेनोआ, आप इनका ग्रिम ब्रदर्स का याद रखो, जर्मन सिटी हनुआ में इनका बर्थ हुआ ग्रिम ब्रदर्स का, ठीक है। और इनके इयर्स भी बताए हुए हैं, 1785 जैकब का बर्थ हुआ एंड 1786 विलहेलम ग्रिम का बर्थ हुआ, 1785 1786 दोनों भाई थे ग्रिम ब्रदर्स, नाम थे जैकब एंड विलहेलम। कहाँ पे बर्थ हुआ? जर्मनी की सिटी हनुआ। कब हुआ? 1785 किसका बर्थ हुआ? जैकब। 1786 विलहेलम। तो अगर ये दिए हुए ना यर्स, यू हैव टू लर्न, इनको पढ़ना पड़ेगा आपको। अब इन्होंने क्या किया, 1812, इन 1812 दे पब्लिश्ड 33 वॉल्यूम डिक्शनरी। 33 वॉल्यूम डिक्शनरी वॉज पब्लिश्ड बाय मेजनी ग्रिम ब्रदर्स डिलक्रॉयट्स। हु पब्लिश 33 वॉल्यूम डिक्शनरी? ग्रिम ब्रदर्स। इन विच ईयर? 1812। ग्रिम ब्रदर्स के नाम बताओ, जैकब एंड विलहेलम। जैकब एंड विलहेलम दोनों का बर्थ कहाँ पे हुआ? हनुआ। कहाँ की सिटी है? जर्मनी। अब 1785 जैकब, 1786 विलहेलम का बर्थ हुआ एंड दे पब्लिश 33 वॉल्यूम डिक्शनरी इन 1812। तो इस वजह से आपको ये सारे वन मार्क क्वेश्चन यू हैव टू लर्न। अब इसके बाद आपका आ जाता है हंगर हार्डशिप रिवोल्ट। हंगर हार्डशिप रिवोल्ट के वन मार्क क्वेश्चन जो बनते हैं वो अब हमने करने हैं, हंगर एंड हार्डशिप रिवोल्ट। अब भी नहीं करवाऊंगी, आई एम गोइंग टू रिपीट दीज टॉपिक्स अगेन ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। फिर एक बार मैं बिगनिंग से बोलती हूँ, फ्रेडरिक सोरियो के फोर फ्रेंड्स, 1848। हु वाज फ्रेडरिक सोरियो? फ्रेंच आर्टिस्ट। प्रिपेयर्ड सीरीज ऑफ फोर फ्रेंड्स इन 1848। फ्रेडरिक सोरियो रिप्रेजेंट नेशन स्टेट इन द फॉर्म ऑफ फीमेल फिगर। हियर आर्टिस्ट पर्सोनिफाइड नेशन स्टेट इन द फॉर्म ऑफ फीमेल फिगर। अब फीमेल फिगर के हाथ में क्या क्या, यू हैव टू राइट बिफोर केयर डेड रिमेन्स ऑफ एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशन। जर्मनी के फ्लैग के कलर, ठीक है, लीडिंग द प्रोसेशन वर स्विट्जरलैंड एंड यूएसए। जर्मनी के फ्लैग के कलर पूछ सकते हैं, रेड ब्लैक एंड गोल्ड। तो इस वजह से आपके इसमें से क्वेश्चन बन जाने हैं। नेक्स्ट फिर आपके जैसे जैसे टॉपिक फिर आपका आ जाएगा, 1789 में फ्रांस में रिवोल्ट हुआ, जैकोबिन वॉज द इम्पोर्टेंट क्लब, नेपोलियनिक कोड, हुआ नेपोलियन रूलर ऑफ फ्रांस, कौन से ईयर में इशू किए कोड, 1804। ट्रेड गिल्ड्स मींस एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स, गिल्ड्स मींस एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स। नेपोलियनिक कोड के बारे में पूछ सकते हैं आपसे। नेक्स्ट फिर आपसे, हु इशू सिविल कोड? सिविल कोड और नेपोलियनिक कोड एक ही बात है, ठीक है। हु इशूड सिविल कोड? नेपोलियन। हु वॉज नेपोलियन? ही वॉज रूलर ऑफ फ्रांस। तो इस वे से आपको ये लर्न करना है। नेक्स्ट इसके बाद जैसे आपका ज्वेलरी आ जाता है, कस्टम यूनियन इंट्रोड्यूस इन 1834 विद द इनिशिएटिव ऑफ रशिया, याद है ना। नंबर ऑफ क्रंसेस कितने रह गए, अर्लियर 30 थे बट कितने रह गए, 2। था क्या ये कस्टम यूनियन? कितने कस्टम बैरियर्स ट्रेडर्स उन दिनों क्लियर करने होते थे, 11। कितनी परसेंट ड्यूटी पे करनी होती थी, 5%। तो यू हैव टू लर्न ऑल, 5% ड्यूटी दे हैव टू पे, तो दैट्स व्हाई। फिर आपको बताना है फॉर द मेजरमेंट ऑफ क्लोथ किसे लेते थे, ईले। नंबर ऑफ सेंटीमीटर्स इन ईले वर नॉट सेम। तो इस वे से प्रॉब्लम्स थी, कैलकुलेशंस में आती थी, ज़ोल्ब्रिन वाज इंट्रोड्यूस। कस्टम बैरियर्स क्या हो गए विद द कमिंग ऑफ ज़ोल्ब्रिन? अबॉलिश। इंट्रोड्यूस और अबॉलिश? अबॉलिश। तो इस वे से ये क्वेश्चन बन के आ सकते हैं। नेक्स्ट, ट्रीटी ऑफ वियना साइंड इन 1815 किस किस में हुई, ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, रशिया, प्रशिया। After defeating Napoleon, these countries met at Vienna. Vienna is the capital of Austria. Who was the host of this treaty? Duke Metternich. था कौन? Conservative. And he was Chancellor of Austria. अब इसकी terms आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए। terms में से सिर्फ आपको ये पता होना चाहिए, North Italy was given to Austria and Poland was given to Russia. Saxony किसे मिला? Russia. तो you have to learn these. Okay. तो नेक्स्ट इसके बाद ट्रीटी ऑफ वियना के बाद आपके आज मैंने जो टॉपिक करवाया दैट इज रेवोल्यूशनरी लिबरलिज्म भी है। लिबरलिज्म में आप बता सकते हो, लिबरलिज्म इज टेकन फ्रॉम लेटिन वर्ड लिबर मीनिंग फ्री। तो पॉलिटिकल फील्ड में मीनिंग क्या है, राइट टू वोट। इकोनॉमिक फील्ड में फ्रीडम ऑफ मार्केट। सोशल फील्ड में राइट टू प्रॉपर्टी, राइट टू, ठीक है। इस वे से पॉलिटिकल फील्ड में राइट टू वोट।
राइट टू कंटेस्ट इलेक्शन, तो इस वे से अगर आपको पूछा जाए, ऐसे पूछ सकते हैं ना, राइट टू वोट। फिर आपको नीचे पूछ सकते हैं इकोनॉमिक फील्ड, पॉलिटिकल फील्ड का सोशल फील्ड, तो पॉलिटिकल फील्ड। ठीक, तो इस वे से आपके क्वेश्चन बन जाने हैं। नेक्स्ट मेजनी मैंने अभी करवाया, रेवोल्यूशनरी बर्थ प्लेस, कहाँ के रिवोल्ट में पार्ट लिया, लेगोरिया कौन से ईयर में लिया, एंड कब ही वाज सेंट टू एन एग्जाइल 1831, यू हैव टू लर्न दीज ईयर्स। तब वो कितने ईयर्स का था, सिर्फ 24, एंड कौन सी सोसाइटी का मेंबर था, कार्बोनेरी। फिर उसके टू सीक्रेट सोसाइटीज कहाँ पे कौन सी बनी, यू हैव टू राइट यंग यूरोप इन बर्ने, यंग इटली इन मार्सेल। तो ये उसकी टू सीक्रेट सोसाइटीज थी। किसने मेजनी को अपना ग्रेटेस्ट एनिमी बोला, ड्यूक मैटरनिच, क्योंकि वो कंजर्वेटिव था, ये रेवोल्यूशनरी था। उसके बाद किसने कहा व्हेन फ्रांस विजिट्स यूरोप कैच इज कॉल्ड, ड्यूक मैटरनिच। क्यों कहा, बिकॉज फर्स्ट वर्ल्ड टू प्लेस इन फ्रांस। अब लिबरल का रिवोल्ट था तो किसको ओवरथ्रो कर दिया, बर्बन किंग। किसको रूलर बना दिया, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क बनाया, लुईस फिलिप बाय लिबरल। फिर सेकेंड रिवोल्ट बेल्जियम, थर्ड रिवोल्ट ग्रीस, ग्रीक वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1821। कौन से ईयर में ग्रीस इंडिपेंडेंट नेशन बना, 1832। विद विच ट्रीटी ग्रीस बिकेम एन इंडिपेंडेंट नेशन, विद ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल। एंड ग्रीस वाज नोन एज कैडल ऑफ यूरोप बिकॉज यूरोपियन कंट्रीज हैड ग्रेट रिस्पेक्ट फॉर ग्रीक कल्चर। हु कलेक्टेड फंड्स दिस फॉर दिस वार, लॉर्ड बायरन। हु वाज लॉर्ड बायरन, ही वाज इंग्लिश पोएट। कौन से ईयर में उसकी डेथ होगी, 1824। तो ये सब वन मार्क क्वेश्चन है। ठीक है, थैंक यू स्टूडेंट्स फॉर लिसनिंग।